आयुर्वेद में घी और काली मिर्च के काफ़ी फायदे बताए गए हैं। यह दोनों चीज़ें शरीर को अलग अलग गुण प्रदान करती हैं। दोनों चीज़ें एक साथ खाने से इनके गुण और अधिक बढ़ जाते हैं, जैसे सर्दी, खांसी, जोड़ों के दर्द, इम्यूनिटी पावर, दिल को स्वस्थ रखने में, आँखों की रोशनी में फ़ायदा करता है तथा इसके मेन फायदे बवासीर में भी करते हैं। यूज ऑफ पाइल्स: देसी घी में काली मिर्च, गर्म दूध या गर्म पानी को मिलाकर सुबह खाली पेट लेते हैं तो आपकी आंतों की सारी